बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है सब ठीक होंगे। आज मैंने पुट के गोश्त की ज़ख़नी बनाई है बड़े आसान रेसिपी के साथ, ज़ायकेदार। ये 1 पाव मैंने पुट का गोश्त ले लिया है, थोड़ी सी मैंने बनानी थी, 1 प्याला। तो उसमें मैंने हल्दी पीस के डाली है, हल्दी डाल के फिर मैंने देसी तरीके से मैंने बनाई है। ये देखें कितनी अच्छी इसकी लुक है, सारा कुछ है। अब मैं इसकी रेसिपी आपको दूंगी। ये तैयार हो गई है, ये देखिए मैंने हल्की आंच पे रखी हुई थी। अब मैं इसकी देती हूँ आपको रेसिपी। ये देखें, इसमें मैंने लहसुन अदरक फ्रेश छील के 1 इंची लेके इसके काट के डाला है। एक छोटा सा प्याज तकरीबन, ये मैंने हल्दी खीटी वाली पीस के डाली है, 1/4 चम्मच। आधी चम्मच, आधी से कम नमक, छोटी वाली आधी चम्मच। ये काली मिर्च थोड़ी सी आपके सामने है। इसको मैं जब उबाला आएगा इसकी आंच बिल्कुल हल्की कर दूंगी। ये देखिए, ये आंच हल्की कर दी थी, तकरीबन आधा घंटा इधर ही पड़ी रही थी। ये देखिए, ये बन के ये तैयार हो गई है। तकरीबन मैंने इसको बिल्कुल हल्की आंच कर दी थी, बोटी भी सही गाल गई है, सारा कुछ तैयार हो गया। बिल्कुल सिंपल सादा है, आप बना के ऐसे बच्चों को दे। ये खांसी के लिए है, खांसी को जल्दी आराम आ जाता है। अगर आपको ऐसी नहीं पसंद, जब आप ये तैयार हो जाए, एक अंडा लेके अंडा फेंट के इसमें डाल के हल्का हल्का हिला लें। अगर वो नहीं तो चिली सॉस, सोया सॉस इसमें थोड़ा डाल दें अपने जायके के लिए। ये भी बड़ा अच्छा जायका होता है, नमकीन होता है, जिसको बुखार होता है उसको आराम आ जाता है। ये बन के तैयार हो गया। कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।